हेलो दोस्तों, आज मैं आ चुका एक और नई वीडियो में चाहता हूँ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना। आप कमेंट कर रहे थे ये बड़ी वाली एरोप्लेन कैसे चलाते हैं। हमारे यहाँ पे 3 एरोप्लेन खड़ी है। फर्स्ट में वो वाली एरोप्लेन और यहाँ सामने हमारे एक और है। हम ये वाली एरोप्लेन दोनों तो उड़ती नहीं, एरोप्लेन ये वाली उड़ती है। आपको कैसे पता लगाना आपको नहीं उड़ती है। पहले आगे की साइड है ना, यहाँ से एक बार पास जाना है। यहाँ से यानी आगे से अदर हो जाएगी एरोप्लेन, समझ लेना ये उड़ती है। हम यहाँ गेट के पास जाएंगे, यहाँ पे एरोप्लेन का निशान आ जाएगा, आपको देख ही सकते हैं साइड में बंदूक के पास में। इसको दबाने से ये बैठ जाएगा, फिर हम उड़ा भी सकते हैं इसको। ये हम उड़ाने के लिए तैयार हो चुकी है हमारी एरोप्लेन। अब हम उड़ा रहे हैं एरोप्लेन को। ये हमारी चल रही है एरोप्लेन, अब उड़ने वाली है। हम स्पीड से यहाँ हाईवे पे ये चलेगी फिर उड़ेगी। अब ये स्पीड से चलने लगी हमारे हाईवे पे। अब उड़ने की बारी आ चुकी है। ये हमने ऊँची उड़ ली है एरोप्लेन। और आपको नीचे भी उतार के हम दिखा देंगे। उस साइड से घुमा के लेके आते हैं एरोप्लेन को। ये बड़ी के हिसाब से नहीं, इसलिए इसको उतारना मुश्किल काम है। हम कैसे भी घुमाते हैं इस एरोप्लेन को। एरोप्लेन को घुमाना मुश्किल बहुत हो रहा है हमारे लिए। हम थोड़ी घूम रही है। हम नीचे उतार देते हैं हम लोग, आपको बता के। आपको ये कहीं भी है ना उतार देते हैं। नीचे की साइड ऐसे करके आप उतार सकते हो, एकदम सीधी साइड से। फर्स्ट में ऐसे कर देना, आपको ऐसे कर देना, नीचे की तरफ कर देना, फिर आपको धीरे धीरे एरोप्लेन लैंडिंग हो जाएगी आपकी। अब हमारे नीचे उतरने वाली है एरोप्लेन। ये देख ही सकते हैं, हम नीचे रोड के पास में आ चुके हैं हम लोग। हमारी उतरने वाली एरोप्लेन इसे एकदम सीधी नहीं टकरा जाए, इसलिए ऐसे ऐसे दबाते रहना आपको। अब उतरेगी हमारी एरोप्लेन। ज़्यादा बड़ी के हिसाब से ये सही से हमें उतारना नहीं आ रहा। हमारी एरोप्लेन उतर चुकी है नीचे ज़मीन पे। हम ब्रेक लगा देते हैं। हमने ब्रेक लगाने के और हम उतर भी जाते हैं। हमारी एरोप्लेन यहाँ पे खड़ी हो चुकी है। अब हम गिर गए नीचे, एरोप्लेन ऊपर ज़्यादा थी इसलिए। हमारी एरोप्लेन आगे आगे जा रही है उतार की वजह से। एरोप्लेन हमारी अगर मेरे चैनल पे न्यू सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना। मैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।